السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا كبيرا عظيما وقال تعالى في موضع آخر قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد محترم بزرگوں دوستوں اور بھائیوں گھروں میں بیٹھ کر سننے والی محترم خواتین اللہ کا شکر اس کا احسان ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اس سال رمضان المبارک جیسے محترم مہینے سے نوازا جس میں ہم نے اپنی بساط بھر کوشش کی تاکہ روزے رکھے رات کی تراویح پڑھے درس و دروس سنے قرآن کی تلاوت کرے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان تمام چھوٹی موٹی ٹوٹی پھوٹی باتوں کو قبول فرمائے۔ محترم حضرات، آج وہ دن آ گیا ہے جس کے اندر ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاس مزدوری لینے کا وقت ہے۔ آج ہم اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر کہہ رہے ہیں اے پروردگارا، تو نے حکم دیا، ہم نے عمل کیا اور اس کے اندر بہت سی کوتاہیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اے پروردگار ہماری کوتاہیوں کو نہ دیکھ، ہماری محنتوں کو دیکھ اور ہماری کوششوں کو دیکھ، ساری عبادتوں کو تو قبول فرما لے اور ہمیں بہترین اجر سے نواز۔ آج خوشی کا دن ہے، اس میں کوئی شک نہیں، خوشی کا دن ہے اور خوشی منانا بھی ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہوا حق ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ آج عالم اسلام پر اور خود ہمارے اطراف اقراف جو کچھ ہو رہا ہے اس پر ہمارے دل بہت ہی غمزدہ ہیں۔ آج ہم خوشی کے ساتھ عید منانے کے لیے مسجد میں جمع ہیں، لیکن آج ذرا سا فلسطین کی حالت دیکھیے، توپ و تفنگ کے نیچے، بارود کے نیچے، بم دھماکوں کے نیچے کیسے وہ عید گزار رہے ہیں، اور اس کے علاوہ کتنے ہمارے عزیزوں کو ہم نے کھو دیا۔ کسی کا بھائی گیا، کسی کا بیٹا گیا، کسی کا باپ گیا، اور کسی کی ماں گئی، کس کی بہن، کسی کی بہن گئی، اس طریقے سے وہ غم بھی ہمیں رلا رہا ہے۔ لیکن میرے عزیز دوستو، عجباً لامر المومن، مومن کا معاملہ بڑا ہی تعجب خیز ہے، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ بڑی امیدیں لگا رکھتا ہے، ہر حال میں وہ اجر پاتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عجباً لامر المومن فإن امرہ کلہ خیر ولیس ھذا الا للمومن ان اصابته سرا فشکر فکان خیرا لہ وان اصابته ضرا صبر فکان خیرا لہ۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، عجباً لامر المومن، مومن کا معاملہ بڑا ہی تعجب خیز ہے،
और उसका मामला पूरा का पूरा खैर में होता है, और ये चीज़ सिर्फ मोमिन बंदे के लिए है, किसी और के लिए नहीं है। फरमाया अगर उसको कोई भलाई पहुंचती है तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, उसके हक़ में वो बेहतर होती है। अगर कोई उसको बुराई पहुंचती है तो सब्र करता है, उस पर अल्लाह तबारक तआला उसको अजर देता है और उसके हक़ में वो बेहतरीन है। मोहतरम दोस्त और भाई, हमने सदक़े फ़ितर अदा किया, सदक़े फ़ितर अदा करके हम यहाँ पर पहुँचे ही। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये सदक़े फ़ितर हमारे रोज़ों के लिए वो छोटी मोटी जो गलतियाँ हुई हैं, लगवियात हुई हैं या गलत बातें हुई हैं, उन तमाम से पाक करने के लिए है। तहरतन लिस्साइमीन मिन लग़्व व रफ्स व तअमतन लिलमसाकीन, और अपने मसाकीन के लिए बेहतरीन खाने का ज़रिया है। अल्लाह ताला इससे सदक़े फ़ितर को कबूल फरमाए। मोहतरम दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व ताला ने हमें बेहतरीन मौका, बेहतरीन मौसम अता किया, हमने रोज़े रखे। अब इसके बाद शयातीन खोल दिए जाते हैं, अगरचे कि छोटे छोटे शयातीन और हमारे साथ रहने वाले शयातीन बराबर खुले थे, लेकिन अब बड़े बड़े शयातीन भी अब खोल दिए जाते हैं। अब फिर इंसान हो सकता है कि दुनिया की तरफ मायल हो जाए, अल्लाह की बात को छोड़ दे। लेकिन याद रखिए, जो परवरदिगार हमारा रमज़ान में परवरदिगार था उसके बाद भी परवरदिगार है, जो इस्लाम हमारा रमज़ान में इस्लाम था उसके बाद भी इस्लाम हमारा दीन है, उसको अपने गले से लगा लें। और हमारे लिए निजात का वही ज़रिया है दुनिया और आखिरत दोनों के अंदर। दोस्तों और भाइयों, अल्लाह ताला का इरशाद है फ़ला तमुतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, ऐ मोमिन बंदो तुम्हें जब भी मौत आए, जब भी मौत आए, जिस वक्त भी मौत आए, तुम मुसलमान की हालत में रहो। मुसलमान की हालत में रहने का मतलब ये कि अल्लाह और उस रसूल की इताअत करते रहो और उसकी बंदगी बजा लाते रहो और उसके तमाम अहकाम की यानी ताबेदारी करते रहो, इस साल में तुम्हारी मौत आए। दोस्तों और भाइयों, आज हमें का हर शख्स घबराया हुआ है, मौत हमारे सामने मंडला रही है। और कितने जब कभी सुबह होती है तो देखना पड़ता है कि कौन बाकी है, कौन दुनिया से चला गया है। लेकिन मेरे अजीज दोस्तों, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। मोमिन बंदा कभी मायूस नहीं होता, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि जब भी कोई मुसीबत आती है अल्लाह तबारक ताला की मेहरबानी होती है, वो मुसीबत उठा भी लेता है, बशर्ते के जो एहतियात हमें करने ही वो तमाम करें और उससे बढ़कर अल्लाह ताला के साथ अपना लू लगाए, उसके साथ गिड़गिड़ाएं और कहें। और जब कभी दुनिया शाहिद है, तारीख हमें बताती है कि जब कभी अल्लाह के बंदे अल्लाह के साथ हो गए, अल्लाह ताला की मेहरबानी नाजिल हुई। अल्लाह ताला सूरह यूनुस में फरमाता है फलौला कानत खरियतुन आमनत नफाहा ईमानुहा इल्ला कौम यूनुस लम्मा आमनु कशफना अनहुम अज़ाबल खिज़्य फिल हयातिद दुनिया वमत्तअनाहुम इला हीन। जब कभी अजाब का फैसला हो गया अल्लाह ताला की जानिब से, अजाब अटल हो गई, तो उस कौम को अल्लाह ताला ने छोड़ा नहीं और तमाम की तमाम कौम को सत्यानाश कर दिया, हलाक बर्बाद कर दिया। कौम नूह से लेकर, कौम आद से लेकर, कौम समूद से लेकर उसके बाद जितनी भी कौमें आई। लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि एक कौम है जिसको अजाब आने के बाद, सामने नजर आने के बाद फिर भी हमने उनके अजाब को उनसे टाल दिया। सिर्फ एक ही कौम है जिसको अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में जिक्र किया है, वो है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम। क्योंकि यूनुस अलैहिस्सलाम ज़रा सा जल्दी करके अदाब आने से पहले वो निकल गए थे, तो उस वक्त बेचारी कौम बग़ैर नबी के परेशान थी, उसने अपने आप को आगे बढ़ाया, अपने चौपायों को, अपने छोटे मोटे यानी जितने भी अपने लोग हैं और अपने बच्चों को सारों को आगे बढ़ाया, मैदान में निकले, अल्लाह ताला से गिड़गिड़ाए, रो रो कर अल्लाह तबार ताला से कहा ऐ परवरदिगार आलम, आज तो हमसे राजी हो जा, तुझे मनवाने के लिए आए हैं, तेरा गज़ब हमारे ऊपर है, हमें मालूम है, हमारे गुनाहों को ना देख, तू बंदा, तू रब है, हम तेरे बंदे हैं। ऐ परवरदिगारा इन तुअज़्ज़िम फ़इन्नहुम इबाद, ऐ परवरदिगारा अगर अजाब देता है तो ये तेरे बंदे ही हैं, अगर तू अजाब उठा लेता है और उन्हें बख्श देता है तो ज़बरदस्त है और हिकमत वाला है। तो इस तरीके से उस कौम ने अल्लाह ताला के सामने गिड़गिड़ाया, अल्लाह ताला ने अजाब उठा लिया और तारीख शाहिद है। बस सलातीन के पास
जब ये बात पहुंची हैजा खत्म नहीं हो रहा है, लोग मरते जा रहे हैं, तो क्या किया जाए। तो उस कौम ने मैदान में निकल अपने जितने भी खेल के, लहोलाइब के, तरब के, गाने बजाने के जितने भी आलात थे सारे के सारे तोड़ दिए, शराब के तमाम घरे लुढ़का दिए और अल्लाह ताला के सामने हाथ उठाकर दुआएं करने लगे, ऐ परवरदिगारा हमने सारे गुनाहों को छोड़ दिया है, हमारे सारे बदमाशों को हमने खैर बात कह दिया है, अब तेरे से हम अगर मिले हैं और तुझे लू लगाए हैं तो अजाब को उठाए। अल्लाह ताला ज़रूर अजाब उठाता है, अल्लाह ताला मेहरबान है, अल्लाह ताला बंदों को अजाब में रखना नहीं चाहता। तो मेरे अजीज़ दोस्त और भाइयों, अल्लाह को राज़ी कर लो, अल्लाह को राज़ी कर लो। ऐ अल्लाह, ऐ परवरदिगार आलम, हमारे सियाम, हमारे क़ियाम, हमारे तिलावत कलाम की लाज रख ले। जो कुछ हमसे हो सका, कोताहियाँ हुई, गलतियाँ हुई, सब कुछ हुई, लेकिन ऐ परवरदिगार तेरे बंदे हैं, तुझ पर ईमान लाए हैं, तेरे नबी पर ईमान लाए हैं, तेरी किताबों पर ईमान लाए हैं, तेरे फरिश्तों पर ईमान लाए हैं, क़यामत के दिन पर ईमान लाए हैं, तकदीर पर भी हमारा ईमान है। ऐ परवरदिगार, इस ईमान की लाज रखना, हमसे इस अजाब को हटा दे। मेरे अजीज़ दोस्त और भाई, आज हमें बड़ा अफसोस है कि हम मैदान में निकलते थे और ईद मनाते थे, हमारे बच्चे, हमारे ख़वातीन सारे के साथ हमारे साथ होते थे, लेकिन आज वो घरों में नमाज जमात के साथ नहीं पढ़ सके, लेकिन खुतबा तो सुन रहे हैं। मैं इन ख़वातीन को मुबारकबादी देता हूँ कि तुमने जो कुछ मेहनतें की, चाहे इफ्तारी में हो, चाहे सहरी में हो, रात वक्त बेवक्त उठ के इन तमाम के की तैयारियां करना, ये कोई मामूली चीज़ नहीं थी, तुमने अल्लाह की खातिर किया। अल्लाह ताला तुम्हारी कोशिशों को, तुम्हारी मेहनतों को कबूल फरमा ले। मोहतरम दोस्त और भाइयों, ऐसे वक्त हमसे जो आगे चले गए उनकी याद कीजिए, उनको याद कीजिए, उनके लिए मग़फ़रत की दुआ कीजिए। ऐ परवरदिगारा, वो आज हमारे साथ होते तो हमारे साथ यहाँ बैठते, हमारे साथ इबादत करते, वो दुनिया से जा चुके हैं। ए अल्लाह, उन तमाम को, जितने भी अकारिब, जितने भी दोस्त अहबाब गए हैं, सब को ऐ परवरदिगार खबर में, ऐ परवरदिगार उनके खबरों को नूर से भर दे, उनके खबरों के अंदर सत्य अता फरमा, उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा, उनकी छोटी मोटी गुनाहों को अल्लाह माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह, उनकी जो कुछ अच्छाइयाँ हुई उनको तो कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह, वो जिस रास्ते पर गए हैं उसी रास्ते पर हमें चलने की हमारी तौफीक, तुम्हें तौफीक अता फरमा, तेरे बंदे पर उनका जिंदगी गुजारने का यानी हमें तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगारा, हम तेरे सामने यहाँ पर बैठे हैं, हाथ फैलाए हुए हैं, तुझसे इल्तिजा कर रहे हैं। ऐ परवरदिगार, हम जो कुछ भी हैं तेरे दीन के ऊपर हैं, तुझ पर ईमान रखे हुए हैं, तुझ पर ईमान रखे हुए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना तो मकदाब नार, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, रब्बना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। ऐ परवरदिगारा, आज हमने बहुत कुछ कर लिया, बहुत कुछ गिड़गिड़ा लिया और आज भी तेरे सामने हाथ फैलाए हुए हैं। ऐ परवरदिगार, तो हमसे राज़ी हो जा, हमारी गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारी कोताहियों को माफ़ कर दे। ऐ परवरदिगार, हमारे छोटे मोटे इबादतों को तो कबूल फरमा ले। ऐ परवरदिगार, हमारे लिए दुनिया के अंदर अमन व सलामती नाजिल फरमा। ऐ अल्लाह, हमारी जिंदगी को खुशहाल कर दे। ऐ परवरदिगार, हमें सेहत और सलामती के साथ नवाज, सेहत और आफियत के साथ नवाज। ऐ परवरदिगारा, हमें जितने बीमार हैं उनकी बीमारियों को दूर फरमा। ऐ परवरदिगारा, वो तमाम जिनको ऑक्सीजन ना मिलकर और जिनके जिनके लिए परेशानी है, हॉस्पिटलों में है, अल्लाह उन तमाम को शिफाया भी कर दे। ऐ परवरदिगार आलम, खुसूसन मुसलमानों के साथ बल्कि पूरी इंसानियत के साथ तू मेहरबानी फरमा। ऐ परवरदिगार, पूरे आलम के ऊपर है अमन सलामती नाजिल फरमा। ऐ परवरदिगारा, हम तेरे बंदे हैं, तुझे जानते हैं और बहुत से बंदे हैं तुझे नहीं जानते हैं, उन न जानने वालों तक तेरे दीन को पहुंचाने की हमारे पास हमें तौफीक अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हम जब तक दुनिया में रहे अमन अमान के साथ रखे, जब कभी हमारी मौत आए हमारी ज़बानों पर, ऐ परवरदिगारा, कलिमे तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह। ऐ परवरदिगार, जब क़ियामत के दिन उठाए जाएंगे, नस्से नस्से का आलम होगा, ऐसे में परवरदिगार तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश हमें नसीब फरमा।
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश हमें नसीब फरमा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे हमें बुला ले। ऐ परवरदिगार, जब कभी जन्नत और दोजख का फैसला फरमाएगा तो तेरी रहमतों से जन्नतुल फिरदौस हमें अता फरमा। ऐ अल्लाह तो हमसे राज़ी हो जा, ऐ अल्लाह तो हमसे राज़ी हो जा। यहाँ उठने से पहले हम तुझे राज़ी करके उठना चाहते हैं। ऐ परवरदिगार राज़ी हो जा। और ये तेरा कहर और तेरा गज़ब इंसानियत पर उतरा है। ऐ परवरदिगार, ये रमज़ान की इबादतों को देखकर, इन बंदों की इबादतों को देखकर जो कुछ किया है, ऐ परवरदिगार ये गज़ब को तू उठा ले और तू राज़ी हो जा और तू खुश हो जा। ऐ परवरदिगार, तुझे छोड़कर हम कहाँ जाएंगे? हम तेरे बंदे हैं, तेरे सामने आए हैं, तुझी से मांगते हैं, तुझी से गिड़गिड़ाते हैं। ऐ परवरदिगार, हमें माफ़ फरमा। इन्नल हम्दुलिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना इलैक तुबना व इलैक अनबना फ़ग़फ़िर लना आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।